Today we are discussing a poem, Frog and the Nightingale, by Vikram Seth. Once upon a time, a frog croaked away in a Bengal bog. Now, Bengal bog here is a place. Once upon a time, a frog croaked away in Bengal bog every night from dusk to dawn, from night to morning. He croaked on and on and on. Means it is way of saying, you know, it is continuing on and on and on. Other creatures loathed his voice, but alas, they had no choice. And when a frog sings, but alas, they had no choice. So when a frog sings, he is not going to sing good. You know, it is just noise. And the crass cacophony blared out from the sumac tree, at whose foot the frog each night minstrelled on till morning night. It means cacophony is something which is unpleasant to the ears. Crass is bullshit. तो वो रोज सुमेक ट्री के नीचे बैठ के रोज ये शुरू हो जाता था, हर शाम को शुरू हो जाता था और अगले दिन सुबह तक यही काम करता था. Minstrel is, you know, playing a stringed, you can say, instrument. लेकिन अब यहाँ पे विक्रम सेठ ने इसको ऐसे यूज किया है कि वो कुछ भी बजा रहा था, वो गाने के टर्म्स में है. Neither stones nor prayers nor sticks, insults or complaints or bricks, still the frog determination to display his heart's elation. यहाँ पे विक्रम सेठ सेज उसको पत्थर से मारा, उसको प्यार से बोला, उसको डंडे से मारा, गाली दी, कंप्लेन की, पत्थर भी तोड़ दिए थोड़ा सर पे, लेकिन इससे भी फ्रॉग को फर्क नहीं पड़ा, वो गाता रहा. लेकिन एक रात, वन नाइट, अ नाइटिंगल इन द मूनलाइट कोल्ड एंड पेल पर्च्ड अपॉन द सुमक ट्री कास्टिंग फोर्थ अ मेलोडी डम स्ट्रक सैट द गेपिंग फ्रॉग एंड द होल एडमायरिंग बॉग स्टेयर्ड टुवर्ड्स द सुमक रैप्ट. नाउ एक बार क्या हुआ कि एक नाइटिंगल, जो मूनलाइट है, थोड़ी थोड़ी ठंड लग रही है, मूनलाइट है तो थोड़ा थोड़ा नजर भी आ रहा है, उसी सुमेक ट्री के ऊपर जहां पे ये फ्रॉग बैठा करता है, उसने बहुत प्यारा गाना गाया. और जो फ्रॉग है, ही वाज डंबस्ट्रक, उसको कुछ समझ नहीं आया, एंड ही वाज लेफ्ट विद हिज माउथ ओपन. बट द होल एरिया द बॉग वाज जस्ट स्टन्ड, यू नो, कंप्लीटली बिविल्डर्ड. ओ वेल, समवन कैन सिंग सो ब्यूटिफुली. एंड व्हेन शी एंडेड, क्लैप्ड, ducks swam and herons waded to her as she serenaded, and a solitary loon wept beneath the summer moon. और जब उसकी वो जो परफॉर्मेंस है वो खत्म हो गई, जब सब कोई चले गए, तालियां बजा के चले गए, तो एक ही बंदा था जो मून में, जो मतलब मून की दूधिया रोशनी में रो रहा था. And that was of course the frog. Toads and teals and tiddlers, captured by her voice, cheered on, enraptured, bravo to divine encore. So the nightingale once more, quite unused to such applause, sang till dawn without a pause. Now, तरह तरह के जानवर जो उस एरिया में रहते थे, उन्होंने पहले बहुत शाबाशी दी, और ऐसी शाबाशी कभी उस नाइटिंगेल को मिली नहीं, उस चिड़िया को, उस बुलबुल को मिली नहीं है. तो उसने सुबह तक बिना रुके गाया. नेक्स्ट नाइट व्हेन द नाइटिंगेल शुक हर हेड एंड ट्विस्ट हर टेल, क्लोज्ड एन आई एंड फ्लप्ड अ विंग एंड हैड क्लियर्ड हर थ्रोट टू सिंग, शी वाज स्टार्टल्ड बाय अ क्रॉक. सॉरी, वाज दैट यू हु स्पोक, शी इंक्वायर्ड व्हेन द फ्रॉग हॉप टुवर्ड्स हर फ्रॉम द बॉग. यस, द फ्रॉग रिप्लाइड, यू सी आई एम द फ्रॉग हु ओन्स दिस ट्री. इन दिस बॉग आई हैव long been known for my splendid baritone, and of course I wield my pen for bog trumpet now and then. Now, अगली रात जब नाइटिंगेल मतलब इधर उधर हिल रही थी, कुछ कुछ कर रही थी और गाने के लिए शुरू कर रही थी, तो उसको किसी ने रोका. एंड दैट वॉज द फ्रॉग. वो बोलता है कि देखो, मैं वही बंदा हूं जो इस बॉग, जो इस ट्री को ओन करता है, एंड द ओनर ऑफ दिस ट्री, और इस बॉग में मैं जाना जाता हूं बहुत तरीके से फॉर माय स्प्लेंडेड बैरिटोन. बैरिटोन इज दिस बहुत भारी सी वॉइस. एंड
अपने भोकाल में ये भी बोलता है कि आई बिल्ड माई पेन फॉर बॉक ट्रम्पेट नाबंदन, और मैं कभी कभी लिख भी देता हूँ, डिड यू लाइक माई सॉन्ग नाउ, बिकॉज दिस नाइटिंगेल इज नॉट यूज टू एनी अप्लॉज एज सच, एंड शी जस्ट वॉन्ट्स टू नो इफ द फ्रॉग लाइक्ड द सॉन्ग, नॉट टू बैड बट फार टू लॉन्ग. अभी फ्रॉग को म्यूजिक की कोई समझ नहीं है, मतलब कायदे से नहीं है, एंड ही इज हेटेड बाई एवरी वन इन द बॉग, येट ही इज मेकिंग कमेंट्स, नॉट टू बैड बट फार टू लॉन्ग, द टेक्निक वॉज फाइन ऑफ कॉर्स बट इट लैक्ड अ सर्टेन फोर्स. नाउ वेन यू से अ न्यू कमर दैट यू नो नॉट टू बैड, यू नो आई कुड हेल्प यू विद इट, देन उनको ऐसा लगता है वेल ही इज गोइंग टू रियली हेल्प मी, और they fall prey to the person who does not, who knows nothing about it. Greatly flattered and impressed that a critic of such note had discussed her heart and throat, I don't think the song's divine, but oh well, at least it's mine. Now Vikram Seth is also trying to educate here through this poem ki aapko kisi ki bhi salah nahi leni chahiye aur aapko usi bande se baat karni chahiye jis bande ko us cheez ke bare mein kuch pata ho. Now the frog does not know anything about the music and the nightingale does not have to defend herself in front of the frog, but yet she is doing it, aur jo ki wo galat hai aur uska pachtawa shayad aage nightingale ko hoga bhi. That's not much to boast about, said the heartless frog. Now here this term heartless is used, matlab bedil, that's not much to boast about without proper ट्रेनिंग सच एज आई एंड फ्यू अदर्स कैन सप्लाई. अब ये अपने अपने आप की बड़ाई उसके सामने ज्यादा कर रहा है क्योंकि वो जानता है कि ही हैज गॉट द नाइटिंगेल इन द क्लच, और अगर तुम मेरे से ट्रेनिंग ना लो तो तुम एक बिगनर ही रह जाओगे. दिस इज वॉट द फ्रॉग टेल्स द नाइटिंगेल, बट विद मी यूल बी अ विनर. डियरेस्ट फ्रॉग, द नाइटिंगेल ब्रीथ्ड, दिस इज अ फेयरी टेल एंड यू आर अ मोचर्ट इन दिस गाइज, कम टू अर्थ बिफोर माई आई. Now because the nightingale here it's so easy to be you know played with, or she is so gullible ki wo frog ki baaton ko maan leti hai aur wo frog ko kehti hai ki tum to Mozart ho mere liye. Mozart is the best composer there has been and he wrote beautiful piece of music.